No, I've just come here for the opening, and I hope it's going to be completely opposite the negative sense of everything. So I just hope it's going to be a good time. So what are the three things you look into whenever you go out, especially for the nightclub? I just look forward to be with my friends, which I don't get that much of a chance to be with. A good location, a good place, and good music. Actually, it's a friend's event, so she's invited us, so I'm just here to support her. Thank you. Okay, in a general sense, LSD stands for a lot of ecstasy, which is about happy times. That's exactly what we expect here, in terms of good times, good food, good company. Yeah. LSD is Deepak. For love, Sahil and Deepak. Oh, love, Sahil and dance. For me, LSD is it's a club, and my friend Sahil is the owner, and we are here just to support him, and have a good time in LSD. Yeah. Good times. Yeah. Good times. So what are the three things you look into whenever you go out, especially in nightclub and all that? See, we look for the good ambience, food, and the friends around me. Obviously, these three things are the most important. Which city you think is the best nightlife? Obviously, Bombay. Unquestionably. Mumbai. Deepak Mumbai stays here, that's why. Yes, because I party a lot, and all the clubs are open till 4 or 6 in the morning in Bombay. Usually in Delhi, I'm from Delhi, so Delhi mein jo hai kam clubs khule hote hain us waqt tak. Yahan pe sare khule rehte hain. Jaldi ghar jana padega, mujhe pasand nahi hai. Aap ye subah aata raho se. No limits, obviously no limits. Party ki koi limit nahi honi chahiye, so it's limitless. Also, it's very invisible, something called vibe, okay? You cannot really describe it what it is. Not here. But whenever you go, the place, the people, you say yaar vibe achhi nahi thi. So which is what is very important, you enter and you know in first 5 seconds whether you like the vibe of that place or not. And the music. Yeah, I guess which most is like important the totality of the music. People, everything. Thank you so much. Yes, please. Of course. Picture. Yeah, come. Well, they're friends of my husband, and LSD is just opening tonight, and we're here to say congratulations. Okay, thank you. What's your definition of love, smile, and dance? Yeah, I'm expecting, I think it's a launch of some club and LSD, yeah. So I'm expecting good crowd, a lot of masti with friends, meeting colleagues, people, little bit drinks and everything. When you see your title, LSD, you remind of love session? Yeah, definitely, yeah. In fact, abhi Dibakar Banerjee ke director, unke camp ke director ke saath film kari thi, to LSD ke saath to waise hi. So your picture is a great response. Sorry, I didn't get you. मेरा कैरेक्टर यार मैं उसमें पैसे उधार लेता रहता हूँ लोगों से तो यहाँ भी दे दो आई विल ट्राई इनसाइड कि कोई मुझे पैसे दे दे और मैं फोटो हो जाऊँ वो लेके इट्स कमिंग आउट आई मीन लाइक आई कैन डिस्क्लोज दैट टू बी वेरी ऑनेस्ट बट आई एम इन टॉक्स फॉर लॉट ऑफ थिंग्स सो
let's hope for the best. And thank you so much. Yeah, thank you. एक्चुअली इस जगह का नाम एलएसडी इसलिए है क्योंकि लव स्माइल एंड डांस ये तीनों चीज़ें लाइफ में सबके लिए ज़रूरी है जैसा आप लोग सब जानते हैं इसलिए हमने इस जगह का नाम एलएसडी रखा है क्योंकि या क्योंकि ये देरी एरिया ऐसा है क्योंकि जिसमें सबसे ज़्यादा क्राउड है और यू नो सबसे ज़्यादा इन्जॉय करने वाले लोग रहते हैं जो मस्ती करते हैं क्लबिंग There is a gentleman night, that's why. Yeah. और this is India's first club जिसमें हमने रेडियम लगाया कुछ ऐसा किया है कि you know एक attraction हो लोगों को unique जिसको बोलते हैं बट वो उनका ही जहन में आता है हमने सिर्फ लव स्माइल एंड डांस सिर्फ सिंपल तीन वर्ड रखे हैं हाँ जी या एक्चुअली हमने जो अपने क्लब का कॉन्सेप्ट रखा है ना ये बिल्कुल अलग है जैसे मैंने बताया कि इंडियाज़ फर्स्ट क्लब इसमें रेडियम लगा हुआ तो बेसिकली ये सब यू नो एक्टर्स को ज़्यादा पसंद आता है उनकी थीम रखी है हमने सो दैट्स व्हाई यंगस्टर बेसिकली या थैंक यू थैंक यू सेम दिस साइड ब्रदर यहाँ आने की बहुत खास वजह है ये क्लब जो है पता चला होगा आपको शायद मैं आजकल टीवी भी थोड़ा बहुत प्रोड्यूस कर ले रहा हूँ तो ये मेरे पार्टनर्स हैं उसमें तो एंड ऑफ कोर्स मैं क्लब बहुत ज़्यादा नहीं जाता बट चूंकि ये घर का है तो आ गया क्या पसंद करता हूँ जब मैं नाइट क्लब इट्स ऑल देयर इन एलएसडी प्लीज कम एंड सी हियर like awesome movie it was awesome club it is so one word okay so what next apart from you also coming to see TV and what next kind of I'm a bit ready with my next film to announce which I'm directing and thoda bahut web series ka production so let's see Yeah, I've done it. So let's see when it's releasing. As an actor, sir, I've done. It's Kanpuriya character. You know, you will love to see that character. मतलब गांव का देसी लड़का and जो उन्होंने लिखा था वो ऐसा friend होता है ना जो दबा हुआ हो सुनता हो और मैं थोड़ा सा वैसा हो गया जो अपने ही दोस्त पे चढ़ा रहता है हमेशा तो character अब जो है वो ज़्यादा मज़ा आ रहा है देखने में बहुत अच्छा कुणाल के साथ विशाल मिश्रा के साथ मैंने पहली बार काम किया जयदीप भी उसमें जयदीप के साथ मैंने ऑलरेडी काम किया हुआ है मगर जयदीप के साथ कभी हम लोगों ने स्क्रीन शेयर नहीं किया था क्योंकि वो पार्ट वन में थे मैं पार्ट टू में था इस बार स्क्रीन शेयर किया बहुत मज़ा आया और नए लोग भी हैं उसमें करिश्मा शर्मा है तो अच्छा लगा देख के मैंने कल ये देखते ही मैंने राजू सर को मैसेज भी किया कि बस मैं भी बेल्ट बांध के तैयार हूँ 29 जून के लिए कि मैं फ्लाई कर जाऊँ देखने के लिए थैंक यू सो मच लव और साहिल बहुत नज़दीक के हैं मेरे शहर के मतलब बेसिकली हरियाणा वो यूपी जाट भाई अलग अलग जगहों पे जाके अलग अलग तरीके से पैसा कमा रहे हैं अच्छा है बिजनेस करें दिल लगाएं उसमें मेहनत करें मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट बहुत कम जाता हूँ बहुत ही कम जगहों पर बट अच्छा है मुझे लगता है कि थोड़ी सी एनर्जी आपकी रिफॉर्म होती रहती है ऐसी जगहों पर जाके तो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप जाइए नहीं तो okay, को लेके बड़ी जी
जी जी जी नहीं, राजी बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला है। और राजी एक बहुत ही यूनिक फिल्म है। पिछले कई सालों में इस तरह की फिल्में थोड़ी सी कम हुई हैं। और मेघना जी ने तलवार बनाई थी, आई रिमेंबर, मैंने एक बार अपने दोस्तों को कहा था कि काश मैं इस फिल्म में होता, तो शायद सुन ली भगवान ने और मैं उनकी अगली फिल्म में हूँ। और बहुत अच्छा रोल है। और जिस तरह की ट्रेलर आपने देखा है, एक पीरियड है, 1971 की कहानी है और असली कहानी है, तो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है कि एक्चुअल में ये कहानी कुछ लोगों के साथ घटित हुई है। तो उसी में एक किरदार है, वो खालिद मीर उसका नाम है और वो ट्रेनर है टू आलियाज़ कैरेक्टर एंड इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथिंग टू हर, उसकी सेफ्टी, उसकी ट्रेनिंग, उसकी सो यह बहुत ही चैलेंजिंग रोल था इन अ वे कि आप कुछ थोड़ा सा एज भी प्ले करते हो तो वो सब चीज़ें। और ऐसा नहीं कि एज प्ले करने में आपको फिजिकली ऐसा कुछ एज प्ले करनी है, मेंटली आपको एक एज प्ले करनी है। तो वो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा विद आलिया एंड मेघना, टू वॉल्केनिक लेडीज, टू बी विद देम एंड टू लर्न, स्पेशली विद मेघना इट्स लाइक यू नो अपग्रेडेशन ऑफ योर सॉफ्टवेयर एक्टर एज एन एक्टर। तो बहुत कमाल का एक्सपीरियंस। मैंने दिवाकर सर के साथ दो फिल्में ख़त्म की हुई हैं, तो दोनों पोस्ट पे हैं। बॉम्बे टॉकीज़ 2 विच इज़ लव एंड लस्ट, 4 डायरेक्टर्स 4 स्टोरीज। सो दिस टाइम आई एम विद संजय कपूर एंड मोनिशा कोइराला, मनीषा जी, और तीन लोगों की कहानी है। और दूसरी फिल्म उन्हीं के साथ, दिवाकर सर के साथ, यशराज बैनर के अंडर और दिवाकर सर के बैनर के अंडर है सैंडी पिंकी फरार विद अर्जुन कपूर एंड परिणीति चोपड़ा एंड नीना गुप्ता जी, रघुवीर यादव। सो दोनों ही पोस्ट पे हैं, होपफुली इस साल आ जाएंगे। विश्वरूपम का भी ऐसा है कि कमल सर ने ट्वीट किया था कि वो शायद इस साल रिलीज़ कर दें। आई थिंक इज टू बिजी विद द पॉलिटिकल पार्टी राइट नाउ, सो लेट्स होप। यस, अमेजिंग अमेजिंग। आई न्यू ऑलरेडी न्यू दैट्स गोना बी वन ऑफ द बिगेस्ट रिलीज दिस ईयर। और मैं हिरानी सर का, मेरे FTI के सीनियर हैं, कभी से फैन रहा हूँ। विधु विनोद चोपड़ा जी हैं, या फिर रणबीर सर के साथ मैंने एक फिल्म में छोटा सा रोल किया था रॉकस्टार। आई लव देम, ऑल ऑफ देम, सो रियली रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू द फिल्म एंड इट्स अमेजिंग। आई एम इन ऑ, सॉरी, जस्टिफाइड इज एन अंडरस्टेटमेंट। आई एम इन द ऑ ऑफ द टीचर। ग्रेट, अमेजिंग, थैंक यू सर। नाइट क्लब में सिर्फ ब्यूटी ब्यूटी ब्यूटी, मतलब हर चीज़ में ब्यूटी, इन द सेंस लाइक ड्रिंकिंग, ईटिंग, द एम्बियंस, द एवरीथिंग। सर मैंने कभी ट्राई किया नहीं वैसे LSD, जहाँ पूछ रहे हैं, पर सुनने में बहुत फैसिनेटिंग लगता है। एक्चुअली देखा जाए तो ये पूरा एरिया बड़ा हैपनिंग प्लेस हो चुका है, तो उसमें जैसे LSD एक और यू नो चार चांद लगाने के लिए यहाँ आज उसकी ओपनिंग है। आई होप कि जिस तरह का माहौल हम लोग चाहते हैं नाइट पार्टी के लिए, वो ये माहौल पूरा यहाँ मिलेगा और मुझे लगता है लोग बहुत इन्जॉय करने वाले हैं।
LSD मुझे नाम बड़ा अट्रैक्टिव लगा, LSD शॉर्ट फॉर्म में बहुत खूबसूरत नाम है और मुझे लगता है कि ये बहुत ही हैपनिंग प्लेस होने वाला है और बड़ा इजी आप कह सकते हैं फ्रेंड्स को कि आई एम जस्ट गोइंग टू LSD। तो मुझे लगता है कि ये पहला दिमाग में ये आता है कि बड़ा स्वीट सा नाम है LSD। थैंक यू। मेरा नाम साहिल चौधरी है और लवलेश कुमार। आज का जो बात करें LSD क्या है और जो कॉन्सेप्ट है जो ये कैसे जहन में आया और किस तरह का? या मैं बताना चाहूँगा कि ये कॉन्सेप्ट हमारे ऐसे जहन में आया कि यंगस्टर को कुछ न्यू चीज़ की ज़रूरत है। यू नो क्लबिंग वगैरह करते हैं बट हम थोड़ी न्यू चीज़ लेके आए हैं लाइक अ फॉरेन बेस, जैसा फॉरेन में क्लब रहते हैं और वहाँ की लाइफ स्टाइल जो भी है, तो हमने ये ऐसा मतलब सोचा पहले उसके बाद। लेकिन ये बात करें NCR से हैं यहाँ तक का कैसा रास्ता, कैसे मतलब? देखिए सर, बेसिक यहाँ के आना बहुत मुश्किल काम है। हाँ जी, दूसरे शहर में आना, ये सब चीज़ें करना, कहने के ये कितने दिन से तैयारी चल रही थी आपकी? एक्चुअली हम यहाँ पे 10 ईयर से आए हैं और हमने भी दूसरों के जैसा बहुत स्ट्रगल किया है तब जाके यहाँ तक पहुँचे हैं और उसके बाद फिर स्टेप बाय स्टेप चलते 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 यहाँ तक पहुँचे। कंपटीशन का दौर है यहाँ से वहाँ तक कम से कम 150 ऐसे रेस्टोरेंट। हाँ जी, हाँ जी। उसके लिए आपने क्या चाहिए? बट एक्चुअली क्या है ना, हम दोनों यंग हैं और हमारी सोच भी मिलती जुलती है, तो जो आजकल के यहाँ के मुंबई के यंगस्टर है, यूथ है, तो थोड़ा सा मैच होता है, तो उस हिसाब से हम चला लेंगे इसे। और कंपटीशन से हमें कोई परवाह नहीं है कि हम है LSD है, दैट्स इट। जैसे ये कॉन्सेप्ट अपने दिल्ली NCR नोएडा में नहीं है तो क्या वहाँ पर भी स्टार्ट करेंगे? अभी सोच रहे हैं, अभी पहले इसको उठाते हैं उसके बाद। कितना क्राउड रहेगा यहाँ पे? यहाँ पे यंगस्टर रहेंगे एक्चुअली, मोस्टली यंगस्टर एंड जेंटलमैन। अलग से क्या है इसमें, क्योंकि देखो रेस्टोरेंट वगैरह काफ़ी है, लेकिन आपने कुछ, जैसे कि मैंने बताया था कि ये फॉरेन बेस्ड क्लब है और हमने इसमें रेडियम लगाया है जो कि इंडिया में आई थिंक किसी क्लब में नहीं, तो जो यंगस्टर है इसे काफ़ी लाइक करते हैं लाइक फ्रांस वगैरह, इसलिए ये अलग से है। और इसमें ये लाइव सिंगिंग ऑफ कोर्स, या इवेंट तो चलते रहेंगे जैसे जैसे यू नो नाइट्स होती हैं, सेलिब्रिटी नाइट, सिंगिंग नाइट, जेंटलमैन नाइट, जेंटलमैन नाइट। और कुछ देसी लुक भी देखने को मिलेगा इसमें? मुश्किल है थोड़ा सा। क्यों? बिकॉज इट्स अ LSD, नाम से ही क्लियर होता है। इसका मीनिंग क्या रखा आपने? लव स्माइल डांस, नो लिमिट्स, नो लिमिट्स, एंड बेसिकली ही इज अ लवलेस लव, लव साहिल एंड डांस। और कुछ कहना चाहेंगे? नो थैंक्स, बस आए एंजॉय करें, दिस इज योर क्लब, थैंक यू।